यहाँ पे था वर्लपूल का मशीन, इनका इंस्टॉलेशन करना था। ये जो एडेप्टर होता है ये आसानी से लगता नहीं है किसे। ये जो 4 स्क्रू है उसको सही से टाइट कर देना है। और ये यहाँ पे पहले हम कोटेशन देते हैं माइनर रिपेयर का या टैप एडेप्टर का। देखो, माइनर रिपेयर या टैप एडेप्टर का कोटेशन देते हैं, फिर कस्टमर एक्सेप्ट कर लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे काम करते हैं। अभी कस्टमर एक्सेप्ट कर देगा